अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है आपका? ठीक ठाक है? आप खैर खैरियत से होंगे। आप अपने ज़ुबान में रखिए। आज आप फिर एक नए किस्से के साथ मैं हाजिर हुआ। अच्छा, मैं कंपनी में था भाईजान, वहाँ पे एक ऑफिस बॉय था, एक लड़का ना यार, मतलब बड़ा ही गंदा था वो लड़का। हालांकि उसने इमामा वगैरह पहना था, दाढ़ी हल्की सी रखी हुई थी और शलवार कमीज पहनता था, लेकिन हार्ड वगैरह गंदा ही रहता था। इमामा भी गंदा रहता था और ख़ुद भी गंदा गंदा, मतलब उसको अपनी पाकीज़गी का ख्याल नहीं था। अब उसके हाथ की कोई जल्दी चाय नहीं पीता था। मैं ये सोचूं यार, ये क्यों नहीं पीता था, मतलब चाय क्यों नहीं पी रहे आप लोग ना। तो वो मुझे कहते हैं यार तू देख ले खुद, तू भी बता देगा कि क्यों, तू भी तुझे भी पता लग जाएगा क्यों नहीं पीता। मैं कहा अच्छा। मैं ना एक बार उसको छुप के देख रहा, तो ना वो ऊपर गैस वाला वॉल लगा होता था, तो गैस वाले वॉल के ऊपर छिपकलियाँ और जंग लुदा वॉल होता था। तो वो ना जिस डोंगे से चाय बना रहा होता था ना, उसी डोंगे से ना टक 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 करके ना वाल हल्का और ज़्यादा काढ़ा होता था, और उसी डोंगे को फिर अंदर मिक्स करना चाहिए, तो उसी डोंगे से ना चाय का टेस्ट करता था। और मतलब लोग करते हैं ना कि हाथ में डाल के थोड़ी सी पीते हैं, है ना, और फिर वापस करते, उसी डोंगे को मुंह लगा के पीता था और वही डोंगा अंदर आके ऐसे ऐसे करके मिक्स कर देता। वो ऐसी गंदी चाय बनाता था कि भाई सब ने ना अपनी अपनी चाय बनानी शुरू कर दी, उससे कोई चाय नहीं मांगता था। अब उसको ना एक दो बार निकालने की कोशिश की उसने, भाई तरले तुरले डाल के ना उसने कहा कि सर आपकी मेहरबानी, ये है वो है, मुझे माफ़ कर दें, मैं नेक्स्ट टाइम नहीं करूँगा ये, लेकिन अपनी हरकतों से ना बाज है। अब उसने ना तकरीबन हर बंदे से ना उधार लिया था, किसी से 50 रुपये, किसी से 100 रुपये, किसी से 200 रुपये, ये वो। मुझे पता लगा, मुझे कहते हैं वो इसको उधार ना दी किसी बात पे। मैंने कहा अच्छा। अब भाई मेरे पास आ गया, कहना मात भाई आपसे एक काम है। मैं कहा काम जो मर्जी कह दी, बस मुझे ये ना कहीं कि भाई मुझे पैसे उधार चाहिए, मैं तेरे पहले बता रहा हूँ। कहना नहीं नहीं भाई मेरी बात तो सुनने। मैं कहा जी बात सुनाओ। कहता छोटे भाई को मस्जिद में दाखिल करवाना है। मैंने कहा हाँ जी। कहता हिफ्ज़ करवाना है। मैंने कहा माशाल्लाह अच्छी बात है, अच्छी सोच है आपकी। कहता बाइक पे लेकर जाना है, 50 रुपये दे दो बस, सिर्फ बाइक में पेट्रोल डलवाना मैं कहा तो फिर मेरे को पैसे मांग ले रहे। बहरहाल इनकेस वल्लाहु आलम जो भी था, मैं उसको अब नहीं बताऊँगा मैंने दिए या नहीं दिए, वो तो अल्लाह ही बेहतर जानता है। भाई वो किस्सा ख़त्म हो गया। तो ना लास्ट टाइम ना उसने जब छोड़ना था, मैं नहीं पता था उसने छोड़ना था, उसने क्या किया जी, उसने ना कंपनी के जो 2-3 तौलिए आए थे, कहना मुझे तौलिए दे दें तो मैं ना धो के ला देता हूँ। हमने कहा ठीक है यार, तौलिए उसने अच्छी चीज़ की है। फ्राइडे को वो तौलिए ले गया, ठीक है ना। उसके बाद वो आया ही नहीं यार, तौलिए भी लेके चला गया फिर आपको नई वीडियो के साथ मिलूंगा। अल्लाह हाफिज़।